وصل على محمد كما أنت أهله وفل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله آج بڑے دن میں تیرے سامنے یہ سارے تیرے بندے یا اللہ دستے سوال دراز کیے بیٹھے یا اللہ امت مسلمہ کے حال میں رحم کر دے میرے اللہ یا اللہ اپنے محبوب کی امت میں کرم کر دے میرے اللہ یا اللہ آج ہمارے گناہوں پہ معافی کا قلم پھیر دے میرے اللہ ہم نے بڑی تیری نافرمانیاں کی ہے میرے اللہ یا اللہ ہماری نافرمانیوں کو معاف کر میرے اللہ پچھلی معاف کر ہم توبہ کرتے ہیں میرے اللہ آئندہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما آئندہ ہمیں بچنے کی یا اللہ فضل کا معاملہ فرما دے کرم کا معاملہ فرما دے یا اللہ ہمیں پتا ہے ہمارے یہ حالات کیوں ہیں یا اللہ لیکن تیرے در کے سوا کوئی در بھی تو نہیں ہے نا کرم کر میرے اللہ رحم کر دے میرے اللہ یا اللہ امت مسلمہ پہ جہاں کڑا وقت آیا ہے یا اللہ سب کی دستگیری فرما میرے اللہ سب کی مدد اور نصرت فرما میرے اللہ یا اللہ ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما یا اللہ اس کے چپے چپے کی حفاظت فرما یا اللہ اس کی ایج ایج کی حفاظت فرما یا اللہ اس کے دشمنوں کو چن چن کے اٹھا میرے اللہ یا اللہ اندرونی بیرونی دشمنوں کو چن چن کے اٹھا یا اللہ جو اس کے بدخواہ ہیں یا اللہ وہ جو ہیں وہ جیسے ہیں جہاں ہیں کی بنیاد پہ اٹھا میرے اللہ یا اللہ انہیں ننگا کر دنیا کے سامنے میرے یا اللہ انہیں ننگا کر میرے اللہ وہ منافقین مدینہ کہا کرتے تھے جب ان سے کہا جاتا تم فساد مچاتے ہو وہ کہتے ہم تو بڑے مسلک ہیں ہم سے بڑا مسلک تو کوئی نہیں ہے آج بھی یا اللہ یہ اصلاح امن بدری کون کون سے ناموں سے امت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے میرے یا اللہ جو اس کے دشمن ہے میرے اللہ انہیں جن جن کے اٹھا یا اللہ ہمیں پتا ہے اس ملک کے یہ حالات کیوں ہوئے اس لیے کہ ہمارے بڑوں نے تجھ سے یہ وعدہ کیا تھا ہمیں آزاد ریاست ملے گی ہم قرآن و سنت کے قانون لائیں گے 72 سال سے ہم یا اللہ تیری دشمنوں کی صف میں کھڑے ہیں ہمیں معاف کر دے میرے اللہ یا اللہ ہدایت عطا فرما یا اللہ نیچے سے لے کر اوپر تک سب کو ہدایت عطا فرما یا اللہ ہمارے دلوں کو بدل دے میرے اللہ یا اللہ حکمرانوں کے دلوں کو بدل دے یا اللہ وزیروں مشیروں کے دلوں کو بدل دے یا اللہ جرنیلوں کے دلوں کو بدل دے فوج کے دلوں کو بدل دے ڈاکٹروں پروفیسروں کے دلوں کو بدل دے یا اللہ مولویوں کے دلوں کو بدل دے یا اللہ ہم سب کے غفلت میں ڈوبے دل بدل دے میرے اللہ
बदल दे मेरे अल्लाह, बदल दे। तेरे दुश्मनों ने जो हमसे चाहा, हमने उनकी ख्वाहिशों को पूरा किया है। या अल्लाह करम कर दे, या अल्लाह करम कर। कुरान और सुन्नत की बहारें हमें दिखा दे मेरे अल्लाह। बड़े देख लिए जमहूरियत के अंधेरे और थपेड़े, या अल्लाह हमें अब खिलाफत की बहारें दिखा दे मेरे अल्लाह। हमें खिलाफत की बहारें दिखा दे मेरे अल्लाह, अपना करम कर दे। या अल्लाह जितने मुसलमान मर्द औरत, जवान बच्चे बूढ़े दुनिया के जिस कोने में मर गए, या अल्लाह सबकी मगफरत फरमा कर जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह जितने मुसलमान, या अल्लाह जवान बच्चे बूढ़े मर्द औरत घरों में अस्पतालों में बीमार हैं, या अल्लाह सबको शिफाए कामला आजला दाइमा मुस्तमिरा अता फरमा दे। या अल्लाह तू सबकी जानता है, दिलों के हाल जानता है, हमारे नाम लेने जरूरी नहीं। या अल्लाह सबकी, या अल्लाह जितने बीमार मुसलमान, सबसे बड़ा बीमार मैं खड़ा हूँ, मैं जिस्म कभी बीमार हूँ, मैं रूह कभी बीमार हूँ, जो असल बीमारी है जिसको हमने कुछ बीमारी समझा नहीं। हमने कैंसर को बीमारी समझा, वो तो शहादत है। हमने गुर्दे फेल होने को बीमारी समझा, वो तो शहादत है। हमने बुखार को बीमारी समझा, वो तो शहादत है। मर गए शहीद है, मेरे नबी ने फरमाया है बीमारियां तो दिल की बीमारियां होती, असल बीमारियां तो दिल की बीमारियां होती है। जिसका कोई अस्पताल मेरे मुल्क में नहीं है, जिसके लिए कोई सीटी स्कैन मशीन नहीं है, जिसके लिए कोई एक्सरे मशीन नहीं है, जिसका कोई MBBS नहीं है, हमने उसकी परवाही नहीं की, हमने अपने आप को बीमारी नहीं समझा। जो हमारे दिल रग बंद हो गई, ये बीमारी से मरे शहीद हो जाएंगे, लेकिन इस दिल में अगर कीना हुआ, इस दिल में जरा बराबर तकब्बर हुआ, जहन्नम ठिकाना हो जाएगा। हमने इसको कुछ समझा ही नहीं। या अल्लाह सबसे बड़ा बीमार मैं हूं, मैं जिस्म कभी बीमार हो, मैं रूह कभी बीमार हो। या अल्लाह हम सबकी जिस्मानी रूहानी बीमारियों से हमें शिफा अता फरमा। या अल्लाह हमें शिफा अता फरमा। या अल्लाह बे औलादों को नेक और साले औलाद अता फरमा। उस दिन भी एक साहिब ने मुझे पकड़ा, जी औलाद नहीं, मड़ा ना कह क्या क्यों ये ना है। तो भाई नामों वाले और भी बहुत होते हैं, आप मजबूर न किया करें नाम लेने पर। अल्लाह को पता है, हमारी नीयत भी जानता है, अल्लाह भी जानता है। या अल्लाह बे औलादों को नेक और साले औलाद अता फरमा। औलाद वालों की औलाद को वालदेन का फरमा बरदार बना। या अल्लाह बेरोजगारों को हलाल का रोजगार अता फरमा। रोजगार वालों के रोजगार में बरकत अता फरमा। या अल्लाह वो नौजवान बच्चे और बच्चियां जिनके जोड़ के रिश्तों की सूरतें नहीं है, या अल्लाह उनके जोड़ के रिश्तों की सूरतें पैदा फरमा मेरे अल्लाह। या अल्लाह कसूर मेरा है, मैं कौम को नहीं बता सका जेज का इस्लाम से कोई ताल्लक नहीं है। कर्जे ले ले के जेज लिया जाते, मुतालबे किए जाते, मुतालबे यहां तक हम गिर गए इंसानियत से। मुसलमानी तो छोड़, इंसानियत से भी गिर गए। मुतालबे करके चीजें मांगी जाती है। एक जगह अपने जिगर का टुकड़ा तुझे देता है, क्या वो कम है? वो तू दुनिया की बनी लकड़ियां मांग रहा है, ऐसा फर्नीचर हो, ऐसा हो, ऐसा हो। या अल्लाह कसूर मेरा है, मैं कौम की रहनुमाई न कर सका। या अल्लाह मैं कौम को ना बता सका कि कर्ज लेके वलीमा करना कोई सुन्नत नहीं है। मैं कौम को नहीं बता सका शादी हाल का होना शादी के लिए ना फर्ज है, ना वाजिब है, ना सुन्नत है, ना मुस्ताब है, बल्कि बाज सूरतों में इसराफ जरूर है। या अल्लाह मेरे ये जराइम अजीमा माफ फरमा के बे जोड़ों के जोड़ की सूरतें पैदा फरमा। या अल्लाह हमने निकाह महंगे किए इसलिए जना सस्ता हुआ है। या अल्लाह हमने निकाह महंगा किया इसलिए जना सस्ता हुआ है। और काफर समझता है उसकी हमेशा से चाल ये है, उसकी कोशिश ये है। मुसलमानों खुदारा समझो, मुसलमानों
और तेरे हमारे महबूब के सहाबा जब निकले थे, उन्होंने लड़कियां नंगी करके रास्तों में खड़ी की थी। उनके पादरियों ने कहा था इनके सामने लड़कियां नंगी करो, जब मुसलमान की निगाह बहक जाएगी, जब ये गंदी हो जाएगी, फिर तुम्हें तीर तलवार चलाने की जरूरत कोई नहीं है, ये खुद ब खुद कटते चले जाएंगे, अल्लाह की तरफ से आने वाली मदद खत्म हो जाएगी। जब अल्लाह की मदद खत्म होगी तो इंसानियत गोया मर गई। आज बड़े से लेकर छोटे तक हमें बदनिगाही का मरीज बना दिया। अल्लाह, जब तक हमारी निगाहें किसी औरत को न देखे हमें सुकून ही नहीं मिलता। अल्लाह, बड़े कोशिश करके, लेकिन उस वक्त के काफर से आज का काफर ज्यादा चालाक है। उस वक्त के काफर ने अपनी बच्चियां नंगी करके मुसलमानों के सामने लाई थी, आज के मुसलमान ने अम्मा फातिमा ज़हरा की बेटी नंगी कर दी, अम्मा आयशा सिद्दीका की बेटियां नंगी कर दी। किसी के पेट में मरोड़ ना आया, किसी को तकलीफ ना हुई। कोई पर्दा कर ले तो तकलीफ हो जाती है, कोई दीन पे चले तो तकलीफ हो जाती है। हम बेदीन हो गए, हम अल्लाह रसूल के दुश्मन हो गए, हमने काफरों को खुश किया, ऊपर से लेकर नीचे तक किसी को तकलीफ ना हुई, किसी के दिल में दर्द ना उठा। मोहम्मद अरबी जिसने काफर की बच्ची का नंगा सर देख के उसमें अपनी काली कमली डाल दी थी, वो अपनी उम्मत की नंगी औरतों को देख के क्या कहेंगे? हाय हाय, हाय किस हाल में जाएंगे? और के वो खुतबात जरा सुनो, वो पढ़ो, वो देखो जो सिर्फ औरतों से खिताब किए हैं हुजूर ने, उनमें क्या क्या कहा है। या अल्लाह हमारे ये जराए में अजीबा माफ फरमा के बेजोड़ों के जोड़ की सूरतें पैदा फरमा। या अल्लाह, जिनके जोड़ लगे हैं उनके जोड़ों में उल्फतें और मोहब्बतें पैदा फरमा। हमारे दिल चूंके बीमार हैं, हम किसी की मोहब्बत को बर्दाश्त नहीं कर सकते, किसी के जोड़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सुनो, शादी से पहले मोहब्बतें हराम हैं, निकाह से पहले मोहब्बतें हर, ये मोहब्बत नहीं है, ये शैतनत है, ये शैतान के पैरोकार हैं, जो मासूम बच्चियों को वरगला के माँ बाप का भी नाफरमान करते हैं, वालदेन का भी और अल्लाह रसूल के भी नाफरमान बनाते हैं। और जो औरतें ऐसा काम करती हैं वरगला के मर्दों को, वो भी शैतान की पैरोकार हैं। शादी के बाद मोहब्बत सुन्नत है, शादी से पहले मोहब्बत हराम है, हराम। हमें हराम कामों में मजे आते हैं, सुन्नत पे चलते हुए हमें शर्म आती है, हमें शर्म आती है। या अल्लाह, जिनके जोड़ लगे हैं, नौजवानों से बिलखसूस कहता हूँ, आए रोज तलाक के मसले आते हैं, हमारा दिल खून के आंसू रो जाता है, हम क्या करें, इस कौम को कैसे समझाएं। ओ मेरी बहनों, ये दुनिया जन्नत नहीं है, ये जहन्नम भी नहीं है। खैर ही खैर जन्नत में होगी, शर ही शर जहन्नम में होगा। दुनिया खैर शर का मजमुआ है, यहां गुजारा करना सीखो, यहां गुजारा करना सीखो। किसी में 99 ऐब है, एक खूबी देख के गुजारा कर लो, फिर अल्लाह ताला क्या अता फरमाएंगे मैं और आप सोच भी नहीं सकते हैं। या अल्लाह, मदारस की हिफाजत फरमा, खानकाओं की हिफाजत फरमा, तबलीगी मराकज की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इनके बदगुआओं को, या अल्लाह इनके बदगुआओं को, जैसे इससे पहले तारीख में तू सबक सिखाता रहा, या अल्लाह इनके दुश्मनों को तू खुद सबक सिखा मेरे अल्लाह। या अल्लाह तू खुद सबक सिखा इनको, या अल्लाह इनकी आंखों के पर्दे खोल दे मेरे अल्लाह, ये देख सके कौन कौम के मुल्क के हमदर्द हैं, कौन कौम के मुल्क के दुश्मन हैं। या अल्लाह, मुजाहिदीन इस्लाम दुनिया के जिस कोने में एलाए कलिमतुल्लाह के लिए लड़ रहे हैं, या अल्लाह सबकी भरपूर दस्तगीरी फरमा। या अल्लाह उनकी भरपूर दस्तगीरी फरमा, उनके घरबारों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह इस्लाम कबूल भला फरमा, कुफर का मुंह काला फरमा मेरे अल्लाह,
कुफर का मुंह काला फरमा, इस्लाम का बोल बाला फरमा। या अल्लाह पूरी दुनिया में कुर्बानियां हो रही, या अल्लाह हरमैन में हुई, या अल्लाह सबकी कुर्बानियों को अपने फजल से कबूल फरमा मेरे अल्लाह। हाजियों की दुआओं में हमारा हिस्सा बना मेरे अल्लाह। या अल्लाह रोज़े रसूल पे सर झुकाने वाले अल्लाह सामने, या अल्लाह उनकी दुआओं में हमारा हिस्सा बना। या अल्लाह सालेखीन की दुआओं में हमारा हिस्सा फरमा। या अल्लाह उनके फयूज़ और बरकात से हमें नफ़ा अता फरमा। जितने हमारे अकाबरीन दुनिया से चले गए, या अल्लाह सबकी कब्रों को नूर से भर दे मेरे अल्लाह, नूर से भर दे मेरे अल्लाह। या अल्लाह उनकी कब्रों पर दिन रात अपने रहमत का नज़ूल फरमा मेरे अल्लाह, रहमत का नुज़ूल फरमा। या अल्लाह बिलखुसूस ये इदारा खालिसतन तेरी रजा के लिए इसका संगे बुनियाद रखा। इसीलिए उस दिन में उस असातिज़ा से कह रहा था, दुनिया में मिसाल बताओ कोई ऐसा इदारा, अंदरूनी भी दुश्मनी हो बैरूनी भी, फिर भी वो अपनी आबो ताब के साथ कायम हो, मिसाल नहीं बता सकोगे। इसलिए कि जब इसकी बुनियाद रखी गई उस वक्त हमारे वालिद साहब के हड्डियां टूटी हुई थी, बुजुर्गों ने जबरदस्ती यहां बिठाया था, वरना कराची और दुनिया पाकिस्तान सियालकोट से बड़ी बड़ी आफरें आई थी, जा सकते थे, कोठियां कारें ले सकते थे, लेकिन यहीं रहे। और ये खालिसतन इखलास की बुनियाद पे बना। इसके साथ जो हमदर्दी करेगा, साफ सुनो, अल्लाह उसे दुनिया में भी कभी रुसवा नहीं करेगा, आखरत में भी नहीं करेगा। और जो इसके साथ बदखवाई करेगा, साफ सुनो, फिर न कहना हमें किसी ने बताया नहीं, इसमें हमारे नफस का कोई अमल दखल नहीं। इसलिए जो इसकी बदखवाई करेगा वो दुनिया में भी जलील होगा, आखरत में पता नहीं अल्लाह उसके साथ क्या करेंगे। या अल्लाह तू इसको कायम उदायम रख, ताकि क़यामत इसको कायम उदायम रख। कुरान और सुन्नत की बहारें यहां से, या अल्लाह यहां से निकले, चार दांगे आलम में फैले। या अल्लाह कुरान और सुन्नत के फूल यहां से खुशबू लेके निकले, बदबूदार माहौल को खुशबूदार बना दे। या अल्लाह यहां से चश्मे फूटे कुरान और सुन्नत के, और प्यासी उम्मत को सैराब करने का जरिया बने। या अल्लाह इसके साथ जो दामे दिरमे सुखने कदमे जिस लिहाज से तावन करते हैं, या अल्लाह दारेन में उन्हें भरपूर खैर अता फरमा। या अल्लाह उनके तावन को कबूल फरमा कर दारेन में भरपूर खैर अता फरमा। तुझे पता है मेरे अल्लाह कौन कौन करता है क्या करता है। या अल्लाह सबको भरपूर जज़ाए खैर अता फरमा, और जो बदखवाई करते हैं उन्हें समझ अता फरमा। या अल्लाह उन्हें समझ अता फरमा, हम उनके भी दुश्मन नहीं। या अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा। या अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा, उन्हें समझ अता फरमा। या अल्लाह अल्लाहुम्मा मंसूर अल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अइज़ अल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा इन्ना نسألك ما سألك من عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك ما استعاذ من عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم منا السؤال ومنك القبول منا الجاد عليك التكلان يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله بہت کچھ جی چاہتا ہے थक जाते हैं मेरे अल्लाह, हर किस्म का खैर अता फरमा, शरूर से हिफाजत फरमा। अल्लाहुम सल्ली अला मुहम्मदिन फी अव्वल कलामिना, अल्लाहुम सल्ली अला मुहम्मदिन फी औसत कलामिना, अल्लाहुम सल्ली अला मुहम्मदिन फी आखिर कलामिना, व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही व अतबाईही व अलैना माहुम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन आमीन।